वी विल बी कंटिन्यूइंग विद दैट पर्टिकुलर बेस और एंड बाकी जब लोग अभी किसी को डाउट हो किसका डाउट है? काइंडली आस्क हूज़ एवर हैज सम डाउट. बोलो भाई. विशाल, आर यू ट्राइंग टू से समथिंग? से। तो माइक बंद कर लो. सो इफ देर इज नो डाउट रिगार्डिंग दैट पर्टिकुलर टॉपिक, वी विल बी कंटिन्यूइंग फॉरवर्ड. एंड विद दैट बेस, लेट मी शेयर अ स्क्रीन. So I have sent you this particular YouTube video. So are you able to see this? नो Is सर, it नॉट येट। visible? नहीं हुआ अभी YouTube वाला स्क्रीन? हो गया सर, अब हो गया, हो अब हो गया गया. सर। ओके, सो दिस इज रिगार्डिंग द फेलियर. सो काइंडली जस्ट सी वॉट इज ऑन योर स्क्रीन एंड देन आई विल बी डिस्क्राइबिंग इट टू यू इन बिटवीन. So this is regarding how can we predict the failure. So basically we have two kind of materials, ductile materials and brittle materials, and these two materials are having their own characteristics how they would be failing. So this particular diagram which is shown to you here is regarding stress strain diagram, and in this stress strain diagram it is shown to you that in the case of ductile materials the material follow the curve which is shown to you by this blue graph, and the brittle materials follow the curve which is shown to you with this purple graph. And we can see here that the failure, as we know, will be on the basis of the type of material a different definition. So on the basis of ductile material, if we say that the material is ductile, the failure is said to be occurred when there is a plastic deformation. Plastic deformation means the deformation which cannot be reverted back. So the material has changed its shape permanently, then we say the failure has occurred. But in the case of brittle material, the failure will occur at the fracture. So when the material breaks apart, then we can say that the failure has occurred. So in the case of elastic materials which are ductile in nature, the failure is said to be occurred in the case when there is plastic deformation, and in the case of brittle material, failure is said to be occurred at the fracture. So basically this is regarding the definition, what do we mean by failure. So failure is different for different type of material. First thing, this is it. Second thing, how does the failure occur? So in the different conditions, stress conditions, single union axis, tri axis, bi axis failure. So it is difficult to predict failure in the case of when there are more than one axis. So we have some theories of failure. So on your screen you can see there are some names which are occurring on your screen. So these are some theories of failure, and these theory of failures are defined by some workers, some scientists, and those theory of failures are based on some assumptions, based on some practical what we can say is observations, and they are defined for different kind of materials. So you will see that these different theories of failures, not all are applicable to everything, but some are specifically for ductile materials. As you can see here, the color coding is there. So ductile material, this blue one; brittle material, this purple one. So there are some theories of failure which are best suited for ductile materials, and some theories of failure which are best suited for brittle materials. Now these theories of failure
in your course you are having five theories of failure, not all these eight theories of failure as you can see on your screen. So basically I'm showing you this particular video to just have a clear view about what do we mean by failure and what the theory of failure does. So basically in the theory of failure, what is happening, we break the component of stress in two different parts. Haan, bolo. Sir, do teen students na join nahi kar pa rahe. Join nahi kar pa rahe, invite kar lo. Theek hai. क्या हो गया उनका? पता नहीं सर, गिरीश भी है, लक्ष्य सर वगैरह मैसेज कर रहे हैं कि ज्वाइन नहीं हो रहा. ज्वाइन नहीं हो रहा? अभी आया सर, गिरीश का हो गया. मैं लक्ष्य सर को रिक्वेस्ट कर दूंगा. हाँ, जिसका नहीं ज्वाइन हो रहा यू हेल्प. ओके, ठीक है, कोई दूसरा भी हेल्प कर सकता है. हाँ, इधर आ गया. Now in this theories of failure, we are having different limits. So basically for brittle material, it is the ultimate strength, and for ductile material, it is yield strength. Yield strength is when the material goes under plastic deformation, and ultimate strength is when the material fractures. So this is one of the things which is required to be seen. Another thing which is required to be seen is that what kind of stresses are causing the failure itself. So basically, if we are having these three stresses, sigma 1, 2, 3, and they are a function of sigma y and sigma u. So sigma y is yield strength, sigma u is ultimate strength. And all these sigmas are stresses. So stress is force by area, which is unit of pressure, which is Pascal or Newton per meter square. And this is how we define the strength of material. So basically any material will fail when the component of stress is either equal to or greater than the this strength of material. So basically now coming on to the Rankine theory, which is also known as maximum principal stress theory of failure. So here you can see that we are having two sigma, sigma 1 and sigma 3. In the previous diagram, we have seen that there were three sigmas, sigma 1, 2, 3, and they were in three mutually perpendicular directions. So in the previous class, we have discussed that there are two principal stresses in biaxial conditions. Now in the triaxial conditions, there will be three principal stresses. So principal stresses, one of the properties of principal stresses is that if one principal stress is in some particular direction, then another principal stress will be in 90 degree or perpendicular direction to the previous or first principal stress. So in the case of triaxial situation, those three principal stresses will be in mutually perpendicular three different directions, as in the case of coordinate system. Are you getting up till now? Somebody yes, sir, ek bar plus diagram dikhana sir. Ye diagram dekho. So here in this case, you can see that in this diagram, we are having sigma 1, 2 and 3. So basically, it is shown to you that these three sigmas are direct stresses. Koi inclined mein nahi hai, seedhe seedhe hain, jo faces hain, usse perpendicular direction mein stresses hain. But this will not be always the case. What we would be required to do is, in the case of stress analysis, we will be required to break up the components of applied stresses in the directions which are perpendicular to the surfaces of our control volume. In the previous class, I have shown you, for example, that there was a weld in the inclined direction. So on the face of that weld, what was the stress? And in the perpendicular direction of weld, what was the stress? So I am referring to that particular thing, that this control volume is showing that these are six different faces. So it is a cubical kind of block, and any cube will have six faces. So those six faces will be oriented in the directions of three mutually perpendicular axes.
So those three mutually perpendicular axes may or may not be in the direction of coordinate system being used. So we can always have some rotation of coordinate systems to align it in the direction of coordinate system so that the calculations and all analysis become some streamlined and easy. So here in this particular diagram, you are shown that there are three stress elements, sigma 1, 2 and 3. Basically, they are applied on. Bolo. Sir, just sigma 1 ka opposite face hai, us pe bhi sigma 1 lag raha na. Haan, ye sare ke sare equal hain. Opposite face pe same stress hai. So, in this particular diagram, you are shown that sare ke sare stress is away from the system hai. Theek? So, if the magnitude of this stress is minus something, that means it is towards. So, for simplicity, the arrows are shown. कि सेंटर से बाहर की तरफ सारे निकल रहे हैं. इट इज़ नॉट ऑलवेज द केस कि हमेशा टेंसाइल होगा, कंप्रेसिव भी हो सकता है, होगा भी. इन द केस ऑफ कंप्रेसिव सिर्फ डायरेक्शन रिवर्स होगी और जो सिग्मा की वैल्यू है वो माइनस सम वैल्यू हो जाएगी. सो दैट माइनस साइन विल इंडिकेट कि आपका एरो का डायरेक्शन रिवर्स है. ठीक है ना, क्लियर होगी इतनी बात? Yes, sir. हाँ ठीक है. तो इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम वी आर एनालाइजिंग द स्ट्रेसेस अप्लाइड एंड दोज स्ट्रेसेस अप्लाइड आर शोन टू यू ऑन दिस कंट्रोल वॉल्यूम. सो दिस स्ट्रेसेस एज यू कैन सी हियर, जस्ट वेट इट. हेलो हेलो, आर यू लिसनिंग? यस सर. ओके ओके. सो इन दिस डायग्राम यू आर सीइंग दीज थ्री स्ट्रेस एलिमेंट्स. सो हियर दीज थ्री स्ट्रेस एलिमेंट्स आर नॉट द डायरेक्ट स्ट्रेसेस बट दे आर द कंप्यूटेड प्रिंसिपल स्ट्रेसेस. सो एज आई हैव टोल्ड यू दैट दीज प्रिंसिपल स्ट्रेसेस आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर एज वी ऑलरेडी डिस्कस इन द लास्ट क्लास. दैट वॉज द केस ऑफ टू डायमेंशनल प्रॉब्लम. सो इन दैट टू डायमेंशनल प्रॉब्लम वी फाउंड आउट दैट there were sigma 1 and sigma 2 and they were found to be at 90 degrees to each other. Similarly, in the three-dimensional case, there are sigma 1, 2 and 3 and all three will be in the mutually perpendicular direction to each other. So this is the case which I am referring to. So is this clear up till here? Yes, sir. So yes, sir. Now we can break down this problem in two different problems. So here you are seeing that it can be now broken up in these two cases. So triaxial stress is there. So one of the stress element or one of type of stress element we can say is causing the reduction or increase. So basically overall change in volume. So pehla wala jo element dikha, this is showing the change in volume. And another will be which is causing distortion of shape. भाई माइक बंद कर लो, ये जो भी पानी पी रहा है. सो अनदर एलिमेंट इज शोइंग दैट डिस्टॉर्शन ऑफ शेप इज देयर. सो बेसिकली व्हाट वी कैन डू इज वी कैन ब्रेक दीज स्ट्रेसेस इन टू कंपोनेंट्स. सो टू कंपोनेंट ऐसा नहीं है सिग्मा 1 2 3 का कंबाइंड करके टू कंपोनेंट होंगे. सिग्मा 1 विल हैव टू कंपोनेंट, सिग्मा 2 विल हैव टू कंपोनेंट, सिग्मा 3 विल हैव टू कंपोनेंट. So one of the component will cause the change in volume, another component will cause change in shape. So this change in volume component is called as hydrostatic stress. So this is the case just as if the block was submerged in water and it is being
forced by all three direction, and in this case all three stresses will be equal always. So it is hydrostatic stress component, and another component which is causing distortion of shape will be the shear stress component. So hydrostatic component is basically the average of three principal stresses, which is shown here to you as sigma average is equal to sigma 1 to 3 by 3, summation of these three stresses divided by 3. And another one which is responsible for yielding. Yielding means change of shape permanently, is called as deviatoric stress component. So this deviatoric stress component will be just the reduction, means sigma 2 minus sigma average, sigma 1 minus sigma average, because sigma average has been already carried out. So in the matrix form, it is how we can represent it. So here you are seeing in the case of matrix form, this is how we can represent these cases. Now these matrix form representation can also be transposed into geometric representation, as in the case of Mohr circle. So in your screen you can see a Mohr circle diagram is shown to you, and here it is showing sigma 1, 2 and 3 and sigma average. So if we change the value of these three, sigma 1, 2 and 3, then sigma average is having same distance, but the magnitude will change. So we are having two axes, sigma axis and tau axis. So if we increase the deviatoric component, it is increasing the radius of Mohr circle. So if we are changing just the magnitude, it is just shifting the Mohr circle. If we are changing the deviatoric stress element, which is tau, then it will change the radius of Mohr circle. So this is how we can represent it in the case of Mohr circle. Now these are the limits which are showing yielding. So yielding is where the material will fail. So in the case this Mohr circle is in the range of yielding, then this Rankine principal stress theory will apply. So basically this Rankine principal stress theory is applied for brittle materials, not for ductile materials. Now another theory is Tresca theory, so which is also called as maximum shear stress theory. So this is named after Henry Tresca, one of the scientists, and which says that yielding occurs when maximum shear stress is equal to the shear stresses yielding in the uniaxial tensile test. So mathematically it is just tau max is equal to tau y. On the diagram we can represent it by this particular case. So here you are seeing that yielding is now on the y-axis instead of x-axis in the previous theory, and here now it is independent of hydrostatic stress. Hydrostatic stress was just the average of sigma 1, 2, 3. So we are having tau sir, max. Yeah, bolo. Sir, hydrostatic stress air bhi to laga. Nahin, matlab water mein submerge hone ke baad lag rahi hai ya waise bhi us par lag rahi hai? Water wala case just for analogy tha. It is not that whenever there is hydrostatic stress ki aapka element paani mein doob raha hai. Aisa nahin. मतलब नॉर्मल अगर वो एयर में भी है तो भी लग रहा है उसको. हां एयर में नहीं है, वैक्यूम में तो भी लग रहा है. सो बेसिकली व्हाट वी आर हैविंग इज व्हाटएवर स्ट्रेसेस आर देयर, उसके दो कंपोनेंट कर दिए. वन ऑफ द कंपोनेंट इज रिस्पांसिबल फॉर चेंज इन वॉल्यूम, तो उसको हाइड्रोस्टेटिक स्ट्रेस, वो हाइड्रोस्टेटिक कंपोनेंट है. हाइड्रोस्टेटिक कंपोनेंट डज नॉट मींस कि आपका सामान पानी में डूब रहा है. ठीक है ना, एनालॉजी थी वो कि हाइड्रोस्टेटिक मतलब क्या, पानी मतलब जो जैसा पानी में डूबने से होता है. प्रेशर से क्या होता है, पूरा का पूरा वॉल्यूम सभी डायरेक्शन से कम या ज्यादा होगा, वो है. तो रैंकाइन थ्योरी का आपने देखा, नाउ ट्रेस्का थ्योरी. सो इन दिस केस द बेसिक थ्योरी इज टाउ मैक्स इज इक्वल टू टाउ वाई. सो टाउ मैक्स क्या है, टाउ मैक्स ये वो वैल्यू है जितना शियर स्ट्रेस हमने बॉडी को अलाउ किया लेने के लिए. टाउ मैक्स अगर टाउ वाई से ज़्यादा हो गया द एलिमेंट विल फेल. ठीक, डक्टाइल मटेरियल के लिए है, दिस थ्योरी इज नॉट फॉर ब्रिटल मटेरियल. सो वी आर सेइंग टाउ वाई, वाई मीन्स यील्ड, यू मीन्स अल्टीमेट. ठीक है ना, शियर स्ट्रेस हो या फिर डायरेक्ट स्ट्रेस हो, डायरेक्ट स्ट्रेस के केस में सिग्मा लगता है, शियर स्ट्रेस के केस में टाउ लगता है.
सो टाओ यू मीन्स अल्टीमेट, टाओ वाई मीन्स यील्ड. डक्टाइल वाली थ्योरी है इसलिए यील्ड लगेगा. इतनी बात समझ आ गई? सो बेसिकली ट्रेस्का थ्योरी इज फॉर द डक्टाइल मटेरियल्स. ठीक है, तो टाओ मैक्स की आपको इस डायग्राम पे वी आर हैविंग रिप्रेजेंटेशन. टाओ मैक्स कहाँ है? सो हियर यू आर सीइंग टाओ मैक्स, ये नीचे की तरफ दिखाया हुआ है टाओ मैक्स. सो दिस इज जस्ट एट द वर्टिकल एज, नीचे की तरफ. हाउ मच लीस्ट, मतलब सबसे नीचे कितना हो सकता है वो. सो इफ़ द मोहर सर्कल डायग्राम इसका रेडियस इंक्रीज होकर के ये यील्डिंग वाली पोजिशन में पहुँच जाए, देन द मटीरियल विल फेल. पहले वाले केस में क्या था? वो सिर्फ हाइड्रोस्टेटिक स्ट्रेस से फेल हो रहा था, यानी कंप्रेशन और टेंशन, नॉट बाय शीयर. बट इन दिस केस इट इज फेलिंग बाय शीयर. सो बेसिकली दिस टाउ मैक्स इज डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेड बाय सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 3 बाय 2. ये आपको समझ आ गया ये कैसे हो गया टाउ मैक्स की वैल्यू? टाउ मैक्स की वैल्यू सिग्मा 1 आप देख रहे हो फार राइट एंड पर है, सिग्मा 3 फार लेफ्ट एंड पर है, एंड वी कैन ऑल्सो सी बाई दिस डाइग्राम दैट सिग्मा 3 वाई एक्सिस से लेफ्ट पर है, इसलिए सिग्मा 3 विल बी मैथमेटिकली अ नेगेटिव क्वांटिटी, माइनस समथिंग होगा. ठीक है ना, ये एक्स एक्सिस पर माइनस वाली डायरेक्शन में है, तो एवरेज लेने के लिए इसके आगे माइनस लगाएंगे तब ये प्लस बनेगा. तो जो फार्मूला लिखा हुआ है ऊपर आपके स्क्रीन पर, सो दैट इज सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 3. वाई माइनस? बिकॉज सिग्मा 3 इज अ नेगेटिव क्वांटिटी, सो टू मेक इट पॉजिटिव एवरेज लेना है. तो एवरेज लेने के लिए वी नीड दो क्वांटिटी प्लस करके डिवाइड बाय 2. तो दो क्वांटिटी प्लस जब होंगी जब आपका उसका माइनस पहले वाली का निकाल देंगे. सो दैट इज वाई इट इज माइनस सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2 बाय 2. ये आपका टाओ मैक्स की पोजीशन आएगी एक्स एक्सिस पर. तो एक्स एक्सिस पर पोजीशन आ जाएगी ये टाओ मैक्स की, ये टाओ वाई की. तो ये समझ आ गया फॉर्मूला कहाँ से आ गया, वाई इज इट सो? नहीं आया समझ? नहीं. ठीक है, थोड़ा से कर लेते हैं इसको. तो यहाँ आप देख रहे हो ये वाली येलो लाइन बना दी है, एक्स एक्सिस पर एक येलो लाइन दिखाई दे रही है सिग्मा 1, 2, 3 को कवर करते हुए, और टाओ मैक्स जो है वर्टिकली नीचे डॉटेड लाइन से दिखाया हुआ है. सो वेयर दिस इज दिस टाओ मैक्स? टाओ मैक्स आपका पोजीशन कहाँ है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अगर यहाँ पर लगाएं, सो बेसिकली ये सबसे बड़े वाले सर्किल के सेंटर वाली पोजीशन पर है एक्स कोऑर्डिनेट. ठीक है इतना? yes. तो सबसे बड़े वाले सर्कल का एक्स कोऑर्डिनेट सेंटर का हम कैसे निकाल सकते हैं? इट इज जस्ट द एवरेज ऑफ सिग्मा 1 एंड सिग्मा 3, डायमेट्रिकली अपोजिट एंड्स हैं वो. yes. तो दोनों डायमेट्रिकली अपोजिट एंड्स के जो पॉइंट्स हैं उनके सिर्फ एक्स कंपोनेंट्स, सिर्फ एक्स कोऑर्डिनेट्स का एवरेज लेंगे तो हमारे को सेंटर का एक्स कोऑर्डिनेट मिल जाएगा. इतनी बात ठीक है? यस सर. तो सिग्मा 1 आप देख रहे हो ये एक्स एक्सिस पर पॉजिटिव डायरेक्शन में है, सिग्मा 3 एक्स एक्सिस पर नेगेटिव डायरेक्शन में है. तो एवरेज लेने के लिए हमें सिग्मा 1 प्लस सिग्मा 3 की जगह सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 3 करना होगा. ठीक है बात इतनी? और उसके बाद बाय 2 करेंगे तो आपका सेंटर आ जाएगा. तो ये जो अब आपका ग्राफ, ये फार्मूला आया, अब ये समझ आ गया फार्मूला ज्योमेट्रिकली कैसे आया. सो दिस पर्टिकुलर फार्मूला इज शोइंग यू द एक्स एक्सिस पोजीशन या एक्स एक्सिस कोऑर्डिनेट ऑफ टाओ मैक्स. ठीक है ना? और ये जो टाओ वाई है ये यील्डिंग वाली रेंज में है, यील्डिंग वाली रेंज आपको ब्लू कलर से दिखाई हुई है ऊपर और नीचे की तरफ. ठीक, तो ये अगर ये टाओ मैक्स की पोजीशन ये टाओ वाली वाई वाली पोजीशन पर पहुंच जाएगी तब फेलियर अकर होगा. सो व्हाट वी आर सेइंग हियर इज, अब मैक्सिमम के लिए क्या होगा, अब यहाँ पर हमने देखा कि हमने टाओ ये सिग्मा 2 और 3 इक्वल करके सारा सर्कल एक कर दिया. सो सिग्मा 1 एंड सिग्मा 3 आर इक्वल टू 0,
in this particular case, and sigma 1 is the maximum possible value of sigmas. So in that case, tau max will be at its maximum possible value. So now you can see tau max is just tangent to that yielding line, dotted line, which is nila wali hai. बोलो सर, किसी चीज को अपन दो जगह से खींच रहे हैं, मतलब दोनों हाथों से खींच रहे हैं, तो वो तो दोनों हाथों की तरफ ही जाएगा ना, ऐसा थोड़ी ना कि मतलब दूसरा वाला हाथ तेज खींचेगा तो उस वाले कंपोनेंट खत्म हो जाएगा. तो मैं ये सोच रहा था कि सिग्मा 3 भी तो उधर आगे ही जाना चाहिए ना, क्योंकि उसका स्ट्रेस भी तो लग ही रहा है एक किसी बॉडी पे दोनों जगह से खींचेंगे तो सिग्मा 1 2 3 थे. सुनो सुनो जरा, सिग्मा 1 2 और 3 जो है ये तीन म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहे हैं, ये अपोजिट डायरेक्शंस में नहीं है. आपने वो पहले वाला डायग्राम देखा होगा, सिग्मा 1 एक्स एक्सिस पर है, 2 वाई एक्सिस पर है, 3 जेड एक्सिस पर है. यस सर. तो अभी हमने क्या करा, अब इस केस में जो दिखाया सिग्मा 2 3 0 कर दिए, यानी सिर्फ एक्स एक्सिस में ही फोर्स है, वाई और जेड पे फोर्स ही नहीं है, यूनिएक्सियल हो गया अब ये इस केस में. तो अब यूनिएक्सियल हो गया है, तो इन दिस केस द टाउ इज टाउ मैक्स. हाँ सर, यूनिएक्सियल तो हो गया. तो पहले वाला जब आपने टाउ मतलब टाउ वाई की वैल्यू निकाली थी सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 3 अपॉन 2, तो वो सिग्मा 3 तो उस वाली जगह पे तो आना ही नहीं चाहिए ना, क्योंकि वो तो परपेंडिकुलर है, उसका एलिमेंट तो वहाँ आएगा ही नहीं. ऐसा है, ये जो ग्राफ दिखाई दे रहा है सिग्मा और टाउ के बीच में, ये सिग्मा एक्सिस और टाउ एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस नहीं है, ये कोऑर्डिनेट प्लेन्स को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं. ठीक, जो मटेरियल है वो 3D उसमें रखा हुआ है, वर्ल्ड में 3D स्पेस में रखा हुआ है, ये उस 3D स्पेस को रिप्रेजेंट या उसमें से किसी एक सरफेस के 2D स्पेस को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है डायग्राम. सो व्हाट इज दिस डायग्राम शोइंग, दिस इज शोइंग द रिलेशनशिप बिटवीन शियर स्ट्रेस एंड डायरेक्ट स्ट्रेसेस. इट हैज नथिंग टू डू विद द कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री ऑफ द ऑब्जेक्ट इटसेल्फ. ओके, अगर सर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से लेना देना नहीं था तो फिर अपन उसका मिड पॉइंट ऐसे कैसे निकाल रहे हैं, सिग्मा 1 प्लस सिग्मा 3 अपॉन 2. ये हम क्या निकाल रहे हैं, ये हम निकाल रहे हैं कि व्हाट हैपेंस इज दैट शियर स्ट्रेस और डायरेक्ट शियर स्ट्रेस और डायरेक्ट स्ट्रेसेस की डायरेक्शन म्यूचुअली परपेंडिकुलर होती है. शियर स्ट्रेस क्या होगा, इट इज द फोर्स विच इज अप्लाइड परपेंडिकुलर टू द सरफेस, जो डायरेक्ट स्ट्रेस है. और शियर स्ट्रेस क्या होगा, इट इज पैरेलल टू द सरफेस. ऐसा ही है ना, शियर स्ट्रेस और डायरेक्ट स्ट्रेस के बीच में जो डेफिनेशन है. तो शियर स्ट्रेस और डायरेक्ट स्ट्रेस ऑलवेज म्यूचुअली परपेंडिकुलर ही होते हैं, वो किसी भी फेस पर लगे. ठीक है बात इतनी. तो इस डायग्राम में जो आपको सिग्मा एक्सिस और टाउ एक्सिस दिखाया हुआ है, ये इसी चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है. ये इस चीज को नहीं रिप्रेजेंट कर रहा कि सिग्मा 1 एक किसी फेस पे, सिग्मा 2 दूसरे किसी फेस पे है, तो इसके एक्सिस अलग हो जाएंगे. ये सिग्मा एक्सिस और टाउ एक्सिस है जो कि हमेशा 90 डिग्री पर होंगे. ठीक है, आई बात समझ में. ये आपके उस सरफेस की ज्योमेट्री की बात ही नहीं है. ओके सर. हाँ, अब बोलो, कोई दूसरा भी बोल रहा था सर. वो आपने मोर सर्किल नहीं पढ़ाया था ना सर, इसीलिए हमें प्रॉब्लम हो रही है. मोहर सर्किल के लिए मैंने आपको यूट्यूब पे लिंक दिया था उस चैनल का, वो आप थोड़ा सा रेफर कर लेंगे तो ज़्यादा क्लैरिटी बनेगी. एक मिनट ज़रा चालू रखना, मेरे को थोड़ा ये देखना पड़ेगा, शोर आ रहा है पीछे. हाँ, तो मोहर सर्कल के लिए मैंने आपको एक यूट्यूब पे लिंक दिया था एफिशिएंट इंजीनियर चैनल का, जिस पर से अभी आपके वीडियो दिखा भी रहा हूँ मैं, तो उसमें आप थोड़ा रेफर कर लेंगे तो आपको मोहर सर्कल के बारे में क्लैरिटी बन जाएगी. तो अभी आप मोहर सर्कल मैंने आपको इसलिए भी नहीं बीच में पूरा बताया था, बिकॉज दैट वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ योर कोर्स, बट दैट मोहर सर्कल कैन बी यूज टू हैव सम क्लैरिटी ऑफ दिस कॉन्सेप्ट. सो बेसिकली मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मोहर सर्कल पढ़ो या मत पढ़ो, इट वुड बी गुड इफ़ यू रेफर टू इट, बट बेसिकली मोहर सर्कल क्या बता रहा है, मोहर सर्कल ये बता रहा है व्हाट आर द बेसिक रिलेशनशिप्स बिटवीन दीज स्ट्रेसेस व्हाइल वी आर एनालाइजिंग द स्ट्रेस
for any element, for any machine part. So what are the basic relationships between these stress elements? तो बेसिकली ये इस पर्टिकुलर मोहर सर्कल में जो अभी फिलहाल आपकी स्क्रीन पर है, इट इज शोइंग द रिलेशनशिप बिटवीन डायरेक्ट स्ट्रेसेस एंड शीयर स्ट्रेसेस. ठीक है, अभी समझ आ गया इतना सभी को? ठीक है, तो अभी यहाँ पर आपने देखा दैट व्हेन द टाउ मैक्स विल बी इट्स मैक्सिमम वैल्यू इज दिस व्हेन सिग्मा 2 एंड 3 आर जीरो एंड वी आर ओनली हैविंग सिग्मा 1. ठीक है, इसमें हम ऐसा भी कर सकते हैं कि दैट सिग्मा 1 इज 0 एंड सिग्मा 2 इज मैक्सिमम, मतलब दो जीरो होंगे और कोई सा एक मैक्सिमम होगा, किसी भी एक्सिस पर हो सकता है, डजंट मैटर. सो टाउ विल बी मैक्सिमम व्हेन देयर इज यूनिएक्सियल कंडीशन. कुल मिलाकर के बात यह है. सो इन दैट केस इफ दिस टाउ मैक्स इज कमिंग इन दिस रेंज ऑफ यील्डिंग, तब ये बात होगी दैट द मटेरियल इज नाउ इन द रेंज ऑफ कमिंग टू अ फेलियर. तो हमें क्या करना है, हमें यही निकालना है, यही देखना है, एनालाइज करना है दैट व्हेन दिस मटेरियल कैन फेल एंड वी आर रिक्वायर्ड टू डिजाइन द एलिमेंट इन सच ए वे दैट इट डज नॉट फेल. तो अब हमारे पास बेसिक इक्वेशन क्या निकल के आया ट्रेस का थ्योरी से, दैट सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2 इज सिग्मा वाई. Now, अब तीसरी थ्योरी बताए, वॉन मिसेस थ्योरी. नाउ वॉन मिसेस थ्योरी इज मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी. तो हमारे पास अभी तक ये तीसरी थ्योरी आ रही है, तो हम इसमें आने से पहले बाकी जो दो थ्योरी थी, रैंकाइन थ्योरी, इट वॉज जस्ट ऑन द बेसिस ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेसेस ओनली एंड ओनली, शेयर स्ट्रेस का कोई रोल ही नहीं था उसमें. सो बेसिकली दैट वॉज फॉर द मटीरियल्स विच आर अंडर ओनली प्रिंसिपल स्ट्रेसेस, यानी डायरेक्ट स्ट्रेसेस जो कि या तो मटेरियल को टेंशन में लाएंगे या कंप्रेशन में लाएंगे, बेसिकली उसकी वॉल्यूम को चेंज करेंगे, उसकी शेप को नहीं चेंज करेंगे. सो दैट वुड बी द केसेस वेयर द मटेरियल सेलेक्टेड आर ब्रिटल नॉट डक्टाइल. डक्टाइल मटेरियल की शेप चेंज होगी, ब्रिटल मटेरियल की शेप चेंज नहीं होगी, टूटी ही जाएगी. जो दूसरी थ्योरी बताई थी अभी वाली ट्रेस्का थ्योरी, दैट वॉज फॉर डक्टाइल, इन दैट केस द फेलियर वॉज अकरिंग ड्यू टू शीयर. तो ड्यू टू शीयर में क्या होगा, शेप चेंज होगी, वॉल्यूम की बात ही नहीं कर रहे थे हम वहाँ पर, हम सिर्फ शीयर स्ट्रेस की चेंज की बात कर रहे थे, हाइड्रोस्टेटिक कंपोनेंट छोड़ ही दिया था. सो दैट वॉज ड्यू टू जस्ट शीयर स्ट्रेसेस. तो जस्ट शीयर स्ट्रेसेस की बात करेंगे तो ट्रेस्का थ्योरी हो जाएगी. सो इट इज आल्सो कॉल्ड एज मैक्सिमम शीयर स्ट्रेस थ्योरी. तो एक हो गई मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी रैंकाइन, दूसरी होगी मैक्सिमम शीयर स्ट्रेस थ्योरी ट्रेस्का. अब ये तीसरी, थर्ड वन, विच इज मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी. सो विच वॉज प्रपोज बाय रिचर्ड वॉन मिसेस एंड ऑल्सो it was revised by some other workers. तो उसका एक और ये नाम जो हो जाता है वो ये है, ये कौन प्रेजेंटेशन करवा रहा है भाई? So that is maximum distortion energy theory. So which is basically how it distort. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं yielding occurs when the maximum distortion energy is equal to distortion energy at yielding in uniaxial tensile test. तो यहाँ हमारे पास क्या equation आ रही है, equation is UD is equal to UDY. अब UD क्या है, UDY क्या है? So here UD is the portion of strain energy corresponding to the effect of deviatoric stresses. तो strain से क्या होगा, energy होगी. So what do we mean by strain energy? Strain energy means जब आप किसी बॉडी के ऊपर कोई स्ट्रेस लगाते हो तो वो बॉडी स्ट्रेन में आ जाती है. स्ट्रेस मतलब फोर्स लगाया, उससे क्या होगा, शेप चेंज हो गई, चाहे वो वॉल्यूम में घटा या वो तिरछा हो गया. तो जब शेप चेंज हो गई, सो द मटेरियल विल ट्राई टू रीगेन इट्स ओरिजिनल शेप एज सून एज वी रिमूव द अप्लाइड लोड. तो वो वापस अपनी जगह कैसे आएगा, वो तब आएगा जब उसके अंदर वापस आने की शक्ति होगी. सो इफ इट हैज एनर्जी टू कम बैक देन एंड ओनली देन इट विल कम बैक. सो दैट एनर्जी इज कॉल्ड एज स्ट्रेन एनर्जी.
तो स्ट्रेन एनर्जी क्या है, जो आपने उसके ऊपर स्ट्रेस लगाया उससे स्ट्रेन हो गया, और उस स्ट्रेन की वजह से उसके अंदर एक एनर्जी स्टोर हो गई। जैसे रबर बैंड खींचते हैं और फिर छोड़ते हैं तो वो जोर से लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि उसमें एनर्जी थी और उसको छोड़ते ही वो रिलीज हुई और फिर उस एनर्जी का इफेक्ट आया। सो यूडी, यहाँ पर जो यूडी दिखा है नीले वाला, ब्लू वन, सो दैट इज द पोर्शन ऑफ स्ट्रेन एनर्जी कॉरस्पॉन्डिंग टू इफेक्ट ऑफ डिवियाटोरिक स्ट्रेस। डिवियाटोरिक मतलब चेंज इन शेप वाला, हाइड्रोस्टेटिक वाला नहीं, वॉल्यूम चेंज वाला नहीं, ठीक। तो चेंज इन शेप वाला कंपोनेंट की वजह से जो एनर्जी है दैट इज यूडी। और जो दूसरा है यूडी वाई, वाई फॉर यील्ड। यील्ड मतलब कि अब ये थ्योरी डक्टाइल पे लगेगी। अगर यूडी यू होता, अल्टीमेट हो जाता, तब ये ब्रिटल वाली थ्योरी होती। अब ये यूडी वाई है, वाई यील्ड है, सो इट इज अप्लीकेबल फॉर डक्टाइल मटेरियल्स। इतनी बात समझ आ गई? सो दिस इज ब्रिटल में तो ये केस होगा ही नहीं। ब्रिटल में क्या होगा? ब्रिटल में तो ये केस आएगा ही। तो ब्रिटल में केस ये इसका यूडीवाई का आएगा, बिकॉज द ब्रिटल मटेरियल्स डोंट ऑलवेज इमीडिएटली फेल। ब्रिटल वाले जो मैंने आपको ग्राफ दिखाया था, उसमें देर वॉज सम एरिया अंडर दैट ग्राफ, और एक लिमिट पर आकर जो कि बहुत पहले आ जाती है डक्टाइल वालों से, वो फेल हो जाए। हाँ, फ्रैक्चर वाला जो पॉइंट है, बट इट डज नॉट मीन्स कि ब्रिटल मटेरियल थोड़ा सा भी लोड स्टोर नहीं कर सकते। ठीक है ना? तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसमें UDU आएगा, बट UDU होता है, ये कह रहा हूँ। इस थ्योरी में UDY है, ठीक। अब ये स्ट्रेन एनर्जी कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इसके इक्वेशन है, फॉर्मूलेज हैं, वो हम यहाँ पर लगा देंगे। तो हमारे पास ये फॉर्मूला है, तो यूडी का फॉर्मूला ये है, ठीक। और ये कहाँ से आया, अभी जो बुक आपको शेयर करी थी उसमें दिखा देंगे। सो वन प्लस दिस इज न्यू अपॉन 6E, और ये अपने स्ट्रेसेस हो गए। तो न्यू क्या है? न्यू है पॉइजन रेशो, और ई है यंग्स मॉडुलस या मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। तो ये आप देख रहे हो ऊपर रिमाइंडर आ गया है, वो क्या है? एट द यील्डिंग सिग्मा वन इज सिग्मा वाई एंड सिग्मा टू थ्री आर जीरो। अभी अभी जो हमने पिछले वाली थ्योरी में देखा था कि जब यूनी एक्सियल टेंसाइल वाला टेस्ट हो रहा है, जिस केस में हमारा शीयर मैक्सिमम करना है, उस केस में यूनी एक्सियल टेस्ट लगेगा। वाई और जेड एक्सिस वाले लोड्स जो फोर्सेज हैं वो जीरो गए हैं, और जो एक कोई भी एक्सिस सेलेक्टेड है, एक्स एक्सिस जैसे कि, वहाँ पर मैक्सिमम लोड वो सिग्मा वाई हो गया है। तो अगर हम वो चीज़ यहाँ पर लगा देते हैं तो हमारे यहाँ सिग्मा की ये जो चीज़ें हैं ये कम हो जाएंगी और ये सिंप्लीफाई हो जाएगी। सो हाउ इट विल बी सिंप्लीफाइड, जस्ट लाइक दिस। तो अभी आपने देखा क्या हुआ इसके साथ, यू डी यू लगाया, सो दिस इज हाउ इट चेंजेस। तो अब हम इन दोनों को इक्वेट कर देंगे एंड विल गेट द इक्वेशन विच कैन बी यूज। सो दिस इज द पर्टिकुलर इक्वेशन विच इज रिक्वायर्ड टू बी यूज फॉर इवेल्युएशन बाई वॉन मिसेस थ्योरी of failure. So, just a minute. Hello. Hello. Fine, sir. जी सर। हाँ सर, अभी सर क्लास ले रहा था मैं। नहीं सर, सर वैसे तो पता नहीं, ऊपर ही होंगे। हाँ बताइए। वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज सर, या तो स्टोर में या फिर इसमें वर्कशॉप में, यहाँ मिल सकते हैं। वर्कशॉप में सर वरिंदर जी हैं। हाँ, 1271, ये 72 है, 1272। सर वो तो जो इंचार्ज होता है वो कराते हैं। सर ये इस पर एनएस टीम पर सर, कंप्यूटर पे ये प्रेजेंटेशन और वीडियो सर। नहीं नहीं, बोर्ड पे दूर से दिखता ही नहीं सर। ओके सर। हेलो। हाँ, सो यू कैन सी दिस पर्टिकुलर इक्वेशन।
So this is the equation which would be applicable in the case when we are required to analyze the von Mises theory. So this hand is called as equivalent von Mises stress sigma equivalent. So this equivalent stress is required to be then analyzed. So some of the softwares are available which are also in the finite element analysis, and this particular kind of graphs are generated by computers. So this is showing that where are the areas where stress concentration occurs. So these are those areas where the material is tending to fail. तो सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पर क्रैक डेवलप होगा, या फिर क्रैक नहीं डेवलप होगा तो यहाँ पर से डिस्टॉर्शन शुरू हो जाएगा. सो इट विल ट्राई टू डीफॉर्म इट. सो दीज आर द एरियाज वेयर देयर आर स्ट्रेस कॉन्सेंट्रेटेड एरियाज. तो फेलियर यहाँ से अकर होगा. सो दिस इज शोइंग यू जस्ट एन एप्लीकेशन दैट हाउ दीज थ्योरीज ऑफ फेलियर्स कैन बी यूज्ड. So basically, these are three of the theories which are covered in this particular video lecture. Now I am coming back to the particular book which I have shared with you. We will be continuing with that particular part now. So somebody raised hand, I think. Isne raised kiya hand. Shubham. Yeah, Shubham. Shubham Kapoor, bolo bhai. Are you listening? Not able to unmute. Ek minute, jara main dekhta hoon. अनम्यूट का तो ऑप्शन नहीं आ रहा शुभम तुम्हारा. यू जस्ट राइट योर क्वेश्चन व्हाट यू आर ट्राइंग टू आस्क. ओके शुभम, यू मे राइट योर क्वेश्चन. इन द मीन टाइम लेट मी प्रोसीड. सो व्हेन यू विल बी कंप्लीटिंग योर क्वेश्चन देन आई विल टेक इट अप. Shubham, you may also try to leave the meeting and then join back. Maybe that can solve your problem. Now, can you see this PDF on your screen, students? Yes, sir. Yes, sir. So these are five theories of failure which are required to be covered in this particular class. सो बेसिकली आउट ऑफ दीज फाइव थ्योरीज ऑफ फेलियर, ये पहली वाली जो मैक्सिमम प्रिंसिपल और नॉर्मल स्ट्रेस थ्योरी, रैंकिन थ्योरी, ये हमने थोड़ा सा अभी वीडियो में देख लिया. देन सेकेंड वन ट्रेस्का थ्योरी जो है मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस, ये भी देखा. और फिर ये फिफ्थ वन, पाँचवीं जो है मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी, ये देखा. दो रह गई हैं, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी एंड मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी. तो इन दोनों थ्योरीज को हम थोड़ा डिटेल में लेके जाएंगे. पहली जो तीन थ्योरीज जो डिस्कस ऑलरेडी हो गई हैं उनको थोड़ा जल्दी से निकाल देते हैं यहाँ पर. सो हेयर फर्स्ट वन जो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी, रैंकिन थ्योरी है, उसका फार्मूला जो वहाँ पर हमारे पास आया था. सो दैट पर्टिकुलर वन वाज दैट सिग्मा टी वन इज इक्वल टू सिग्मा वाई टी अपॉन एफ एस. वहाँ पर आपने देखा था फार्मूला थोड़ा डिफरेंट था, बट हेयर एज पर दिस पर्टिकुलर ऑथर, बुक का जो ऑथर है उसके अपने सिम्बल्स हैं, उन्होंने क्या किया है, दे आर रिप्रेजेंटिंग दिस सिग्मा टी वन. सिग्मा टी वन क्या है, सिग्मा टी वन इज द मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस. वहां पर सिग्मा वन था वो, और सिग्मा वाई जो वहां पर था, सो दैट इज सिग्मा वाई टी हियर. तो सिग्मा वाई टी जो है, जस्ट अ सेकेंड मैडम, क्लास में हूँ. हाँ नहीं मैम, आप 12 बजे ले लो, कोई दिक्कत नहीं, 12 बजे तक.
ठीक है मैम। हेलो, सो जस्ट इन्फॉर्मेशन इन बिटवीन, अमिता मैडम का भी फोन आया था, वो पूछ रहे थे कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है लगातार। हाँ नहीं, मेल तो आ गई थी, वो पूछ रहे थे लगातार आपके ऑनलाइन क्लासेस हो जाएंगी, वो 12 बजे लेना चाह रहे हैं उसकी वजह से। सो इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू काइंडली सेंड योर रिप्लाई आफ्टर कंसल्टिंग विद इन योर सेल्फ कि आज देना चाहोगे क्लास के कल देना चाहोगे, उनको बता देना। ठीक है गिरीश, इट विल बी योर रेस्पॉन्सिबिलिटी कि आप जो है सबसे बात करके एक बार ही बता दो 12 बजे से पहले। ठीक, मैं अभी 10-15 मिनट में फटाफट इसको कोशिश करता हूँ ये वाला क्लास पूरा करने का। सो हेयर यू कैन सी सिग्मा टी वन इज इक्वल टू सिग्मा वाई टी अपॉन एफ एस। तो सिग्मा वाई टी क्या है, वो ये यील्ड स्ट्रेस वाला अंडर टेंसाइल, वाई फॉर यील्ड, टी फॉर टेंसाइल है। जो पहले वाला था सिग्मा टी वन, ये टेंसाइल केस में सिग्मा वन है। सिग्मा वन वाज मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस, जो बड़े वाला है, बड़े वाला ऑफ थ्री, सिग्मा वन टू थ्री में सबसे बड़ा है, वो है सिग्मा वन यहाँ। और एफ एस इज फैक्टर ऑफ सेफ्टी, तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी आपको सुनील सर ने पढ़ाया होगा, फैक्टर ऑफ सेफ्टी को लेकर के हम चलेंगे तब हमारे पास जो इक्वेशन आएगी दैट वुड बी व्हाट विल बी यूज्ड। जो सेकंड है आप जो ट्रेस्का थ्योरी है, ट्रेस्का थ्योरी में हमारा टाउ चल रहा था, तो टाउ मैक्स इज इक्वल टू टाउ वाई, इतना आपने वहाँ पर देखा था, यहाँ पर डिवाइड बाई एफ एस फैक्टर ऑफ सेफ्टी और ले लिया है। सो हियर वी द वर्किंग इक्वेशन विच वुड बी टेकिंग इज ये जो नीचे वाली आई, टाउ मैक्स इज इक्वल टू सिग्मा वाई टी डिवाइड बाई टू इंटू एफ एस। तो ये डिवाइड बाई टू क्यों कर दिया, डिवाइड बाई टू करने का कारण, रीजन क्या है। हेयर यू कैन सी कि टाउ वाई टी की जगह सिग्मा वाई टी लिया है। ऊपर जो सबसे पहली इक्वेशन है, इक्वेशन वन ये वाली जो हाईलाइट कर दिया है मैंने, उसकी जगह हमने क्या करा, सिग्मा वाई टी ले लिया है, इसलिए ये बाई टू आया है। बिकॉज वहाँ हमने देखा था मोहर सर्कल पर सिग्मा के केस में टाउ निकालना है, तो टाउ वाज एन एवरेज ऑफ सिग्माज। तो हमारे पास एक सिग्मा जीरो है और दूसरा सिग्मा की वैल्यू है, तो सिग्मा प्लस जीरो बाई टू विल बी सिग्मा बाई टू, तो ये वो आ गया है सिग्मा वाई टू बाई सिग्मा वाई टी बाई टू इज इक्वल टू टाउ वाई टी। अभी ये बात समझ आ गई कि ये कैसे सिग्मा का टाउ करा, टाउ का सिग्मा करा। Is this clear? Somebody say something. Yes. तो ये वाली इक्वेशन हमने सिग्मा की फॉर्म में लेकर आए। Why? Because सिग्मा की फॉर्म में लेने की जरूरत क्या थी? That was because the sigmas are easier to calculate than taus. तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट स्ट्रेसेस क्या अप्लाइड हैं, डायरेक्ट स्ट्रेसेस का मेजरमेंट, डायरेक्ट स्ट्रेसेस का जो वो है इफेक्ट, दैट इज मच मोर डायरेक्टली क्लियर देन द शियर स्ट्रेस। तो सिग्मा की टाउ की जगह सिग्मा ले लिया है यहाँ पर। फिर अब आपके पास ये जो थ्योरी पहले नहीं आई थी, दैट इज सेंट वेनांट थ्योरी। सो दिस सेंट वेनांट थ्योरी बेसिकली दिस इज फॉर पर्टिकुलर केसेस, सो इट इज नॉट फॉर, ऐसा नहीं है कि ये आपके उसके लिए है, शियर स्ट्रेस वाले केस के लिए है या फिर टेंसाइल वाले के लिए है, मतलब ब्रिटल के लिए कि डक्टाइल के लिए, ऐसा नहीं है। बेसिकली यहाँ पर आप देख रहे हो दिस इज फेलियर और यील्डिंग अकर्स। यील्डिंग का मतलब ही हो गया कि ये टेंसाइल के, ये डक्टाइल मटेरियल के लिए थ्योरी है। बट इट इज़ नॉट दैट कि आपका हमेशा यील्डिंग अकर्स के केस में सिर्फ डक्टाइल होगा और ब्रिटल नहीं कवर हो सकता है, बिकॉज इन दैट ब्रिटल केस ऑल्सो देयर इज some limit up till which it can store some energy. तो हमारे पास यहाँ working जो formula है that is E max is equal to sigma T1 by E minus sigma T2 by ME. तो अब यहाँ पर क्या हो गया, ये E max, E is the strain. Strain means change in length over original length. ये होता है strain. और sigma T1 और sigma T2 जो ये दिखा रखे हैं, ये हैं आपके principal stresses. सिग्मा वन और सिग्मा टू जो था वीडियो में वो, और ई यंग्स मॉडुलस, और एम इज वन बाई एम इज पॉइजन रेशियो। तो यहाँ पर आप नीचे देख रहे हैं वन बाई एम इज पॉइजन रेशियो। तो हम इस पर्टिकुलर इक्वेशन को यूज करते हैं इन द केस ऑफ मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन थ्योरी।
तो इस इक्वेशन को, ऊपर वाली इक्वेशन को चेंज करके ये दूसरी फॉर्म में लेकर भी आ सकते हैं. सो दिस इज ई मैक्स इज सिग्मा वाई टी अपॉन ई इंटू एफ एस. सो इट कैन ऑल्सो बी रिटर्न इन दिस पर्टिकुलर फॉर्म. तो ये हमारे पास इसकी थ्योरी आ गई. फिर एक थ्योरी आपकी हेग्स थ्योरी. सो हेग्स थ्योरी बेसिकली, दिस हेग्स थ्योरी इज फॉर डक्टाइल मटीरियल्स. सो डक्टाइल मटीरियल्स के केस में जो हेग्स थ्योरी लगेगी, सो दिस इज द थ्योरी इन विच वी आर टेकिंग द पर्टिकुलरली स्ट्रेन एनर्जी. तो स्ट्रेन एनर्जी के लिए हमारे पास ये वाली जो सेंट वेनांट थ्योरी भी आई थी, और यही जो एनर्जी है स्ट्रेन एनर्जी, ये हेग्स थ्योरी में भी लग रही है. तो हेग्स थ्योरी के केस में जो ये थ्योरी लगाई है हेयर द, ये बाई एक्सियल के केस में दिखा रहे हैं, ट्राई एक्सियल नहीं, थ्री डी वाला डायग्राम नहीं है इसका. तो हेयर दिस इज द फार्मूला विच इज यूज फॉर कैलकुलेशन ऑफ स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम. तो स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम कैन बी कैलकुलेटेड एज यू वन इज इक्वल टू वन बाई टू ई विद इन ब्रैकेट सिग्मा टी वन का स्क्वायर प्लस सिग्मा टी टू स्क्वायर माइनस टू टाइम सिग्मा टी वन इंटू टी टू बाई एम. तो ये आपका है स्ट्रेन एनर्जी का फार्मूला. वेन दिस यू वन, ये आपकी स्ट्रेन एनर्जी, और यू टू, ई टू क्या है, ये आपकी यील्डिंग पर एट द लिमिटिंग स्ट्रेन एनर्जी. तो वेन द मटेरियल विल यील्ड, उसकी जो शेप है वो परमानेंटली जब चेंज हो जाएगी, ये वो वाला वैल्यू है यू टू. और यू टू को हमने कैसे डिफाइन किया, इट इज डिफाइंड बाई वन ओवर टू ई, वही ऊपर वाला ही, एंड सिग्मा वाई टी बाई एफ एस होल स्क्वेयर्ड. तो जब ये दोनों इक्वल होंगे तो ये वाली थ्योरी लगेगी. सो दिस इज द फार्मूला विच विल बी गेटिंग टू इट. सो इट इज बेसिकली फॉर डक्टाइल मटीरियल्स. फिर ये वॉन मिसेस थ्योरी तो हमने वहाँ पर देख ही लिया था. तो वॉन मिसेस थ्योरी में क्या हुआ था, बस ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी यहाँ पर एक्स्ट्रा है, बाकी सारा फार्मूला सेम है वो प्रीवियस वन. तो ये तो हो गई हमारी पाँच थ्योरीज ऑफ फेलियर. तो पाँच थ्योरीज ऑफ फेलियर की थ्योरी पार्ट में किसी का कोई कन्फ्यूजन या डाउट है? थ्योरीज ऑफ फेलियर में किसी का कोई कंफ्यूजन या डाउट है क्या भाई? नहीं, अब तक तो नहीं है. अब तक तो नहीं है. तो मैं क्या कहूँगा कि जो इस बुक में सॉल्व एग्जांपल्स हैं, ये आप थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. और ये जब आप सॉल्व करेंगे, हाँ न्यूमेरिकल सॉल्व है ना, ऑलरेडी बुक में दिए हुए तो हैं. ठीक, तो ये जो न्यूमेरिकल्स जो आपको बुक में दिए हुए हैं, ये आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. और ये सॉल्व करने के बाद अगर आपको कोई क्वेश्चन लगता है, क्वेरी लगती है, देन यू डू वन थिंग दैट अमंग योर सेल्फ यू डिसाइड दैट वेदर रिवीजन क्लास और वी कैन से डाउट क्लियरिंग क्लास इज रिक्वायर्ड फॉर दिस टॉपिक और नॉट. अगर है ऐसा तो ग्रीश यू शुड कोऑर्डिनेट एंड देन इन्फॉर्म मी, देन वी विल प्लान फॉर इट. शुभम, यू आर आस्किंग समथिंग. शुभम सर, वैसे ये लेक्चर रिकॉर्डेड भी है, तो मतलब किसी के अगर लेक्चर ले नहीं पाया तो रिकॉर्डेड लेक्चर सुन के भी थोड़ा समझ पाएंगे ना. अब इसीलिए मैंने रिकॉर्डिंग शुरू करी है, हर लेक्चर की रिकॉर्डिंग मैं इसीलिए कर रहा हूँ, जिससे कि कोई मिस कर दे रहा है तो वो ले सके. इट डज नॉट मीन्स कि आप मिस करेंगे. तो जो भी कोई अगर मिस करता है तो वो तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी. अभी आपकी जो है आरआरबी सिंह सर के साथ मीटिंग भी है दोपहर को, तो हो सकता है उसमें आपको वो कुछ बताएं अटेंडेंस के बारे में, कोई रिक्वायरमेंट है कि नहीं है. अभी तक हमारे को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है जॉइंट डायरेक्टर अकेडमिक ने कि अटेंडेंस का क्या करना है, बट यू नेवर नो, ये हो भी सकता है अटेंडेंस का कोई रिक्वायरमेंट. सो क्या है, सबकी फुल है, तो सबने तो ज्वाइन किया नहीं, फुल कैसे है सबने तो मैक्सिमम जॉइंड क्लास. हाँ, तो मैक्सिमम जॉइंट से नहीं होता ना, जो जिसने नहीं ज्वाइन किया उसका तो फिर कुछ कर देखना पड़ेगा. अगर ऊपर से कुछ ऑर्डर आता है तो देखना पड़ेगा, अदरवाइज तो कोई बात ही नहीं है. शुभम, शुभम भाई क्वेश्चन पूछना था तुमने. हाँ बोल पा रहे हो, हाँ बोलो सर. हो गया क्लियर सर, वो रैंकाइन थ्योरी का जो डायग्राम था ना सर, एक बार दोबारा दिखाओगे? रैंकाइन थ्योरी का वो वीडियो वाला डायग्राम दिखाऊं मैं? यस सर. एक मिनट जरा मैं शेयर करता हूँ इसको.
रैंकाइन थ्योरी का ये है आपका रैंकाइन थ्योरी का ये वाला डायग्राम कह रहे हो तुम? इसे नेक्स्ट जिसमें सर वो सर्कल बने हुए थे ना जिसमें रेडियस के इंक्रीज करने से टॉर्क इंक्रीज हो रहा था, टॉर्क नहीं था वो शीयर स्ट्रेस, शीयर स्ट्रेस। हाँ एक मिनट में देखता हूँ। तो अभी यहाँ पर तो शिफ्ट हो रहा है मोहर सर्कल, मोहर सर्कल के शिफ्ट होने से क्या हो रहा है इनकी रिलेटिव पोजीशंस नहीं चेंज हो रही। अब यहाँ पर देखो ये शियर स्ट्रेस इंक्रीज होने से क्या हुआ कि ये दूर हो गए सिग्मा वन टू थ्री और दूर हो जाते हैं, बट एवरेज अपनी जगह रहता है। बताओ इसमें क्या डाउट था? सर ये था कि जैसे इसमें रैंकाइन में और ट्रेस्का में हम दोनों जगह कर तो ही रहे ना, अगर अगर हमारा रेडियस मतलब अगर इंक्रीज हो रहा है तो उससे नहीं, रैंकाइन में रेडियस नहीं देख रहे भाई। रैंकाइन में जो ये रेडियस वाली बात बताई थी वो रैंकाइन के लिए नहीं बताई थी, वो ये बताई थी कि रेडियस चेंज होने का असर क्या होना है। ये रैंकाइन थ्योरी के अंदर की बात नहीं है रेडियस चेंज होना। सो व्हाट वी आर हैविंग हियर इज इन द केस ऑफ रैंकाइन थ्योरी ये सिर्फ एक्स एक्सिस पर मोहर सर्कल शिफ्ट हो रहा है इधर इन द पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन और इन द नेगेटिव एक्स डायरेक्शन। रेडियस चेंज नहीं होना है यहाँ पर, शियर से कोई मतलब ही नहीं है इसका रैंकाइन का। ठीक है रैंकाइन के केस में शियर का कोई मतलब नहीं, शियर सारा का सारा उसमें जाएगा आपके जो एड्रेस का वाले में। ठीक है थैंक यू सर। एनीबॉडी एल्स कोई दूसरा क्वेश्चन या डाउट किसी का हो? सर हाँ बोलो बोलो कौन है? सर स्ट्रेस का थ्योरी में जो टो मैक्स है इज इक्वल टू टो वाई, तो ये यील्डिंग स्ट्रेस के ही मतलब कि इक्वल होना चाहिए या फिर सर वो अल्टीमेट स्ट्रेस है उसका भी इसमें रोल हो सकता है? ओके सो जितनी भी आपको ये पांच थ्योरियां बताई हैं ये ऑल फाइव थ्योरीज, दीज ऑल फाइव थ्योरीज हैव वन थिंग टू बी नोटेड हियर, सभी की सभी थ्योरीज में आपको कोई दो चीज़ों को इक्वल दिखाया है, है ना। टाओ मैक्स के बराबर हो गया, सिग्मा मैक्स के बराबर, वो ये टाओ यू के बराबर हो गया, टाओ वाई के बराबर हो गया, सिग्मा वाई के बराबर या सिग्मा यू के बराबर, स्ट्रेन एनर्जी के बराबर, ये सभी के सभी केस में देयर आर टू एलिमेंट्स। एक एलिमेंट है कि मैक्सिमम वैल्यू क्या है विच इज़ मैक्सिमम परमिसिबल, और दूसरी वैल्यू क्या है, दूसरी वैल्यू है जो फोर्स या जो इफेक्ट हो रहा है उसका मैक्सिमम वैल्यू क्या है। सो द केस इज इफ यू आर हैविंग एक्सीडिंग, इफ यू आर एक्सीडिंग द मैक्सिमम अलाउड वैल्यू देन द मटेरियल विल फेल। मैं आपको दोबारा से उस वीडियो को शेयर करके बताता हूँ, दिखाता हूँ कि एक्चुअली मैं व्हाट आई एम ट्राइंग टू मीन हियर इज दैट इन दिस केस जो आपको इक्वेशन दिखाई थी ये ट्रेस्का में, ये देखो दो इक्वेशन आ गई ना अभी, टाओ मैक्स इज इक्वल टू टाओ वाई, ये इक्वेशन दिखाई देगी सबको। तो इसमें जो ये टाओ मैक्स है, ये टाओ मैक्स वो वैल्यू है जो कि इन स्ट्रेस कंडीशंस में सिग्मा वन टू थ्री जो है एक्चुअली अप्लाई हो रहे हैं किसी बॉडी के ऊपर और उसकी वजह से टाओ मैक्स आ रहा है, अपीयर हो रहा है। इसकी वैल्यू टाओ वाई के बराबर अगर हो जाती है तब ये फेलियर की कगार पर पहुंच गया है, अगर ये टाओ वाई को एक्सीड कर जाती है तो ये फेल हो गया है, मतलब ये टूट गया है या फिर इसकी शेप परमानेंटली डिफॉर्म हो गई। तो ये जितनी भी इक्वालिटीज हैं दीज आर बेसिकली इनइक्वालिटीज, एंड द इनइक्वालिटीज इन द सेंस कि आपकी टाओ मैक्स की वैल्यू जो आपका लेफ्ट हैंड साइड वाली चीज़ें हैं इनकी वैल्यूज राइट हैंड वाली वैल्यूज से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। राइट हैंड साइड पर जो वैल्यूज हैं दीज आर मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यूज, मैक्सिमम अलाउड वैल्यूज, तो मैक्सिमम अलाउड वैल्यूज के बराबर होगी तो हो सकता है मटेरियल फेल ना हो, बचा रहे। इसीलिए आपको जो बुक में फार्मूले दिए हैं ये राइट साइड पे डिवाइड बाय फैक्टर ऑफ सेफ्टी आ रहा होगा, आपने ये चीज़ नोट करी होगी थोड़ा कि राइट साइड पर जो है जैसे यहाँ टाओ वाई है तो उसके नीचे डिवाइड बाय एफ एस था, तो ये डिवाइड बाय एफ एस से क्या हो रहा है आपके मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू कम हो जा रही है, किसी चीज़ से डिवाइड ही कर रहे हैं ना उसको,
तो इस मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू को हम कम कर दे रहे हैं। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि हम ये इंश्योर कर रहे हैं कि हमारा मटेरियल फेल ना हो, टूटे नहीं। तो ये जितनी भी थ्योरीज ऑफ फेलियर्स हैं, इन सब का बेसिक एप्लीकेशन ही ये है दैट व्हाइल वी आर डिज़ाइनिंग एनी मशीन एलिमेंट, वी आर डिज़ाइनिंग बाय कीपिंग दीज कंसिडरेशंस कि आपका मटेरियल जो भी कंडीशंस में काम करना है उस पर फेल ना हो। ठीक है, यस सर, ठीक है, देन आई एम देन टर्मिनेटिंग दिस सेशन, इज इट ओके? यस ओके, यू मे लीव नाउ। Yes.